आसनसोल में बढ़ते साइबर अपराधों पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। हाल ही के दिन में साइबर ठगों ने पेमेंट रिटर्न के नाम पर लोगों को ठगने का नया तरीका अपनाया था। ठग ग्राहक को झांसे में लेकर ओटीपी जनरेट करवाते थे और उसे गूगल पे सहित अन्य पेमेंट ऐप में डालकर खातों से पैसे उड़ा लेते थे। इस तरह की कई शिकायतें आसनसोल उत्तर थाना में दर्ज की गई थीं। सूत्रों के अनुसार लगातार मिल रही शिकायतों के बाद साइबर क्राइम पुलिस ने जांच शुरू की और मंगलवार को बड़ी सफलता हासिल की। पुलिस ने कई साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया और उनके पास ठगी की गई रकम बरामद भी की। इस कार्रवाई के बाद पुलिस ने कई पीड़ितों को उनका पैसा वापस लौटाया। इस कदम से शहरवासियों में राहत की लहर दौड़ गई है। पीड़ित मुकेश कुमार और जामरानी मजुमदार ने पुलिस प्रशासन के प्रति आभार जताते हुए कहा कि पुलिस न सिर्फ अपराधियों को पकड़ा बल्कि उनका पैसा भी वापस दिलाया। मतलब एक तो ट्रेडिंग ऐप बना के हमको दिया था, मतलब स्टार्टिंग में मतलब कुछ पैसा हमको दिया हो, ठीक है। उसके बाद फिर क्या बोलते हैं, पहले 20,000 दिया तो हम सोचे कि 20,000 ले लिया, तो फिर मतलब बोला कि 20,000 और डालना होगा तो आपको पैसा मिलेगा। तो फिर 20,000 फंस गया, 20,000 और दे ही देते हैं, ठीक है। फिर भी ले लिया। उसके बाद फिर हमको मतलब उसी में फिर मतलब बोला कि फंस गया पैसा, फिर आप गलत ट्रेडिंग करती हैं, आपको मतलब 20,000 और देना होगा। फिर धीरे धीरे मुझे समझ आ गया फ्रॉड हुआ मेरे साथ। फिर उसका बैंक में गया, बैंक वाला कुछ कर नहीं पाया, कोटक महिंद्रा बैंक से। फिर क्या बोलते हैं, पहले जाके साइबर ऑनलाइन कंप्लेन की है। फिर क्या बोलते हैं वहाँ पे जो कंप्लेन की है, फिर क्या बोलते हैं 20,000 रिकवर हुआ, उसी टाइम पे ब्लॉक कर दिया गया 20,000। तो ये मतलब आप किससे आईडी किससे बनवाए थे आप? आईडी हमको मतलब टेलीग्राम पे मैसेज आया था। अच्छा, কি করা হয়েছিল বলতে আমার হাজবেন্ড মানে কোনো একটা কিছু মানে পেমেন্ট করতে গিয়ে তারপরে ওদের ইয়ে দিতে বলেছিল, ওটিপি দিতে বলেছিল। এবার ওটিপিটা দিয়ে আমার ফোন থেকে ওটিপিটা দিয়েছিল। তারপরে ইয়েতে গিয়ে গুগল পেতে গিয়ে বললো যে আপনি এই নাম্বারটা টিপুন, তাহলে আপনার টাকা রিফান্ড হয়ে যাবে। তো আমার গুগল পেতে গিয়ে 70,700,019 টিপলো আর পুরো টাকাটা আমার অ্যাকাউন্ট থেকে কাটা চলে গেল। কত টাকা কাটা ছিল? তারপর আমি সঙ্গে সঙ্গে দেখলাম যে আমি অ্যাকাউন্ট চেক করে দেখছি আমার টাকাটা কেটে গেছে। তখন ওদেরকে বলছে, ওরা তখন আর ফোন তোলে না। পুরো টাকাটা রিকভারি হয়েছে? পুরো টাকাটাই আমি পেয়ে গেছি। সঙ্গে সঙ্গে আমি থানাতে এলাম, হ্যাঁ, এসে আমি জানালাম পুরো ব্যাপারটা। তো আমার মোটামুটি 15 দিনের মধ্যে পুরো টাকাটা আমি আমার অ্যাকাউন্টে চলে এসেছে। কবে হয়েছিল এটা? কবে হয়েছিল? আগস্ট মাসে সম্ভবত আগস্ট মাসে, সম্ভবত আগস্ট মাসে। পুরো আমার মানে এটা হ্যাঁ তন্ময় স্যার অ্যান্ড বিদ্যুৎ স্যার। আচ্ছা, টাটা এটা নিয়ে কি মেসেজ দিতে চাইছেন? পুলিশ প্রশাসনে কি মেসেজ দেবেন এই বিষয়ে? পুলিশ প্রশাসনকে বলবো যে আমার এটাতে যেভাবে হেল্প করেছে তার জন্য আমি গ্রেটফুল অ্যান্ড থ্যাঙ্কফুল। इसी के साथ आसनसोल उत्तर थाने में फिरे पावा स्कीम तहत कई खोए हुए मोबाइल उनके असली मालिकों को लौटाए गए। इस पारदर्शी और तत्परता पहल की लोगों ने सराहना की और पुलिस प्रशासन की प्रशंसा करते हुए कहा कि इस तरह की कार्रवाइयों से जनता का भरोसा और मजबूत करती हैं। मुझे पूरा यकीन था कि यहाँ पर कंप्लेन करने से सर लोग सोच के नहीं, और जिस दिन फ़ोन आया हमको बहुत खुशी हुआ जब मेरा फ़ोन आया। आसनसोल कॉलेजिएट स्कूल के पास हुआ था, ऑलमोस्ट ईयर हो चुका है। आई एम वेरी ग्रेटफुल टू आसनसोल नॉर्थ फॉर द ग्रेट इनिशिएटिव दे हैव। आपको कितने दिन पहले मोबाइल चोरी हुआ था? इट्स ऑलमोस्ट ईयर।